अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आज मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि आपका गीज़र अगर ऑन नहीं हो रहा तो उसमें क्या मसला होता है। सबसे पहले आपने चेक करना है कि उसका जो ये ऑन ऑफ स्विच है ये कहीं ऑफ तो नहीं हुआ। अगर ये ऑफ है इसे ऑन करें और बाद में ये चेक करें कि उसके जो सेल हैं वो वीक तो नहीं होगा। अगर वीक हैं तो नए डालें, नए इस तरह डालें कि आपके जो सेल हैं बिल्कुल सही तरीके से डलने चाहिए। अगर आप सही तरीके से उसमें नहीं डालेंगे तो जो आपका गीज़र है वो ऑन नहीं होगा। और अगर इसके अलावा ये सब कुछ ठीक है तो इसके अंदर एक वेट होता है जो उसे हम वो सेंसर को ऑन ऑफ करता है, उसमें कचरा चला जाता है और वो भी ऑन नहीं होने देता दोस्तों। और ये भी ख्याल रखें कि जब ये सब कुछ ठीक हो तो आपका गीज़र ऑन होना चाहिए। अगर आपका गीज़र ऑन हो रहा है, इस तरह चेक करें ऑन हो रहा है तो फिर भी आप नहीं चल रहा तो आप गैस उसकी चेक करें, फिर आपका गैस में मसला है और गीज़र आपका बिल्कुल ठीक है। अगर ये ऑन नहीं हो रहा तो फिर ये चीज़ें मैंने आपको बताई हैं। ये देखें ना, ये आपका गीज़र बिल्कुल ठीक है। अगर आप इस तरह ऑन नहीं होता तो फिर आपका गैस का मसला, अगर इस तरह ऑन होता है तो फिर स्विच का मसला हो सकता है, हीट का मसला हो सकता है और सेल का मसला हो सकता है। मैं